अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लेने गया कॉकटेल फ़ीमेल, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी मेल था, मुझे फ़ीमेल चाहिए थी। शॉप पे गया तो शॉप बंद थी, फिर मुझे किसी और ने एक और शॉप पे बताया। अब पाकपत में बहुत रेयर है हमें कॉकटेल फ़ीमेल मिल जाए। खैर यहाँ पे मैं गया, मेरे पास दो ऑप्शंस थी, मुझे पसंद आई येलो, मैंने येलो चूज़ की। अब मैंने इसके कटवाए पर, क्योंकि इन्हें अक्सर मैं सुबह छोड़ देता हूँ ओपन, और इसके बाद मैं इसे घर लाया, मैंने तोती को केज में छोड़ा, फिर मैंने अपने मिट्ठू को उठाया और इसको इसकी होने वाली बेगम से मिलवाया, जो कि अभी ये पेयर बनाने में टाइम लगाएगी। नेक्स्ट कोई अपडेट होती है तो आपको बताता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।